हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल मोबाइल गेमिंग नॉइज। गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि साउंड का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो गाइस अगर आप माइनक्राफ्ट पे यूज़ करो तो गाइस आपका जो है, आप कुछ भी करो गाइस, उसका जो है आपको आवाज़ नहीं आएगा। यानी आपको जो है, अगर आप किसी भी ब्लॉक को तोड़ते हो या फिर आप किसी भी मॉब को मारते हो तो गाइस आपको जो है मॉब का आवाज़ जो है गाइस नहीं आएगा। तो गाइस इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस इस वीडियो को जो है शुरू से लेके एंड तक जो है गाइस देखते रहना। तो चलिए गाइस बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का हमारी ये वीडियो एक छोटे से इंट्रो के साथ। तो गाइस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले चले जाना है सेटिंग्स में। तो गाइस मैं जो है सेटिंग्स में चले जाता हूँ। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको जो है नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आएगा वीडियो का। तो गाइस आपको जो वीडियो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस सॉरी, वीडियो नहीं, ऑडियो पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मेन। तो गाइस अगर आपको यहाँ पर 0 होगा तो गाइस आपको इसे फुल कर देना है, जिसके बाद गाइस आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर गाइस ये आपका प्रॉब्लम नहीं तो और एक भी प्रॉब्लम होगा। तो गाइस दो प्रॉब्लम्स होते हैं आवाज़ का यानी साउंड का। तो गाइस आपको जो इधर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। इधर आपको एक ऑप्शन आएगा रिजल्ट टू डिफ़ॉल्ट। तो गाइस आपको जो है यहाँ पर रिजल्ट टू डिफ़ॉल्ट पे जो है क्लिक कर देना है इधर। तो गाइस उसके बाद आपका वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वैसे गाइस मेरा वो प्रॉब्लम नहीं था, मेरा जो है ये साउंड का प्रॉब्लम था मेन का। तो गाइस इसे जो आपको फुल कर देना है। उसके बाद गाइस मैं यहाँ पर चले जाता हूँ। तो गाइस उसके बाद ये देखिए गाइस ब्लॉक सेट रखने का भी मुझे आवाज़ जो है आ रहा है। उसके बाद गाइस ये देखिए गाइस ब्लॉक जो है तोड़ने का भी मुझे आवाज़ आ रहा है। आपको भी आवाज़ आ रहा होगा। तो गाइस इस तरह से जो है आप अपने यानी अपने साउंड का जो है प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। हमारे चैनल पर नया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और गाइस बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर देना, जिससे गाइस हमारी कोई भी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और गाइस इस वीडियो को और लोगों में भी शेयर कर देना। तो आज के लिए बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।